दोस्तों, ये हमारी मुर्गी, इसे सबसे पहले छोड़ दिया था दाना खाने के लिए। हम जल्दी डक्स और कुछ नए बर्ड्स लाने वाले हैं। इधर हमारा केज में जो बजीज है, इनका सबका दाना और पानी का तो सबसे पहले इन्हें दाना देना काफ़ी ज़रूरी था। इधर हमारा एक ब्रीडिंग पेयर है जो कि अंदर से देख रहा था कि कब दाना मिलेगा, तो इसलिए सबसे पहले इनको दाना देना बहुत ज़रूरी था। आज हमने इनको दाने में मिक्स सीड का ही दाना प्रोवाइड किया था और मल्टीविटामिन दिया था। बर्ड्स की हेल्थ और ग्रोथ भी अच्छी हो रखे। देख सकते हैं दोस्तों, बर्ड्स को हमने दाना और पानी दे दिया था और बर्ड्स भी काफ़ी हेल्दी थे। दोस्तों, आपको ऐसी वीडियो बर्ड्स के लिए इंफॉर्मेटिव लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।